अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कैसे हैं? खैरियत है प्यारे। भी माशाल्लाह से आपके लिए 4 जानवरों का सेट लेके आऊँ। माशाल्लाह चारों ही फीमेल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ही खूबसूरत और नायाब चीज़ें। ये चेक करें इनके फेस ब्यूटी। मैं आपको तसल्ली से चेक कराता हूँ। पट्ठें चेक करें माशाल्लाह। 6 से 6.5 माह इनके एग्जैक्ट उम्र है माशाल्लाह। ये देख सकते हैं 6 से 6.5 माह इनकी एज है। चारों फीमेल है माशाल्लाह। क्वालिटी चेक करें, नस्ल में चेक करें, बहुत ही खूबसूरत और उम्दा चीज़ें हैं। चारों फीमेल माशाल्लाह चेक करें गुलाबी में, किसी में छोटा सा निशान नहीं है। मैं कोशिश करता हूँ आपको एक एक तसल्ली से चेक करा देता हूँ। इंशाल्लाह आपने तसल्ली से देखना है। फेस चेक करें, ब्यूटी चेक करें माशाल्लाह। ज़बरदस्त टॉप क्वालिटी की फ़ीमेल है माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं। अभी मैं आपको एक एक करके चेक करा देता हूँ। तसल्ली से आपने देखना है इंशाल्लाह। ये आप देखें ज़रा, ये फर्स्ट नंबर पर आ रही है माशाल्लाह। फ़ीमेल चेक करें, क्वालिटी चेक करें। ये देख सकते हैं माशाल्लाह। फर्स्ट नंबर पे ये फ़ीमेल आ रही है। ज़बरदस्त टॉप क्वालिटी की फ़ीमेल है माशाल्लाह। ये आप चेक कर लें ज़रा, छोड़ भी लिखा हुआ है। और ये सेकंड नंबर पे फ़ीमेल आ रही है माशाल्लाह। ये चीज़ भी आप चेक करें, क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह। बिल्कुल खूबसूरत टॉप क्वालिटी की फ़ीमेल है माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं। ये 2 आपको चेक करा दिए हैं। और ये नंबर 3 पे आ रही है फ़ीमेल। ये भी चेक करें माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत और लाजवाब चीज़ है माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं। और ये लास्ट में आ रही है नंबर 4 पे माशाल्लाह। ये वाली फ़ीमेल भी आप चेक कर लें ज़रा, क्वालिटी चेक करें, नस्ल में देखें माशाल्लाह। अभी आपको चारों चला के दिखा देता हूँ मैं। जी माशाल्लाह से ये चारों की चारों फीमेल आप चेक कर लें। बड़ी टॉप क्वालिटी की और ज़बरदस्त बिल्कुल बनने वाली चीज़ें माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं, ठीक है ना। चारों की चारों ही माशाल्लाह चेक करें, क्वालिटी चेक करें, नस्ल में चेक करें। ज़बरदस्त बिल्कुल गुलाबी में है, बिल्कुल गुलाबी माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं।